क्या तुमने सोचा कि जब भी हमें भूख लगती है तो हमारा पेट गुड़गुड़ की आवाज क्यों करने लगता है? मतलब ये आवाज है किस चीज की? देखो, हमारे शरीर में चीजें नॉर्मल तरीके से इधर से उधर नहीं जाती है। ऐसे कंट्रैक्शन हो गए यानी दबाव वाले मोमेंट होते चीजें इधर से उधर जाती है। अब ये आवाज हमारे पेट और इंटेस्टाइन मोमेंट यानी हिलने डुलने से आती है। ये आवाज 24 घंटे आती रहती है, पर जब हमारे पेट में खाना होता है तो ये आवाज खाने की वजह से दब जाती है और हमें सुनाई नहीं देती। पर जब पेट खाली होता है तो पेट में हवा और पानी के अलावा कुछ नहीं होता। जब पेट और इंटेस्टाइन अपना बचा कुछ माल निकाल रहे होते हैं तब भी ये मूवमेंट की आवाज आती है। और अभी हमारा पेट खाली होता है तो ये आवाज बहुत जोर से सुनाई देती है। और भाई, कभी कभी ये आवाज इतनी तेज होती है कि पता भी नहीं चलता ये आवाज पेट से आई या